हे गाइस, आपको याद होगा मैंने लास्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया था यार कि पेटीएम ने मेरे को फ्री में जो है ना साउंड बॉक्स भेजा था। और वहाँ पे दोस्तों हमने जो है ना इस वाले साउंड बॉक्स की अनबॉक्सिंग करके भी दिखाए थे। मैं आपको एक बार दोबारा दिखाना चाहता हूँ। इस तरह का दोस्तों ये साउंड बॉक्स मेरे को पेटीएम से प्राप्त हुआ था। इस वाली वीडियो में दोस्तों मैं आपको यार बेसिकली दो टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ। पहले टॉपिक दोस्तों मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ यार कि कोई भी चीज़ होती है ना फ्री ऑफ कॉस्ट कभी नहीं होती है, उसके पीछे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, तो वो आपको ध्यान से है ना पढ़ना चाहिए। दूसरे नंबर दोस्तों मैं यहाँ पे बात करूँगा पेटीएम के द्वारा किए जाने वाले स्कैम के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों यार वीडियो काफ़ी ध्यान से देखना। अगर आपको दोस्तों पेटीएम जो है ना इस तरह का जो साउंड बॉक्स है, जैसे कि उन्होंने मेरे को इस तरह का भेजा है, इस तरह का साउंड बॉक्स है ना पेटीएम आपको ऑफर कर रही है, तो इसके पीछे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है, उसके बारे में दोस्तों मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों पेटीएम के जो सेलर होते हैं ना वो भी आपके साथ ऐसा स्कैम कर रहे हैं, तो उसके बारे में दोस्तों मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को यार शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं नॉर्मली बैठा होता पेटीएम की तरफ से यार मेरे को एक कॉल आता है जहाँ पे उनके जो सेलर होते हैं उन्होंने मेरे को बताया था कि यार पेटीएम जो है ना अपने पुराने कस्टमर को इस तरह का जो साउंड बॉक्स है फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही है। मैंने बोला यार फ्री ऑफ कॉस्ट लेने में क्या बुरा है, जब वो फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे तो ले लिया जाए, ठीक है। मैंने फिर भी उससे पूछा कि यार मतलब कोई पैसे वैसे तो नहीं लगे, तो उन्होंने बोला था 1 रुपये चार्ज लगेगा। तो मैंने बोला यार चलो 1 रुपये कोई बड़ी रकम नहीं, हम 1 रुपये उसको पे कर देंगे और इस तरह का जो साउंड बॉक्स होता है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्राप्त कर लेंगे, जिसका मैंने अनबॉक्सिंग भी आपको दिखाया था, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, मैं उसके पास लेने गया था। लेने के बाद मैंने उसे 2-3 बार कंफर्म करके पूछा भाई इसके कोई एक्स्ट्रा पैसे तो नहीं लगेंगे। उसने मेरे को बताया इसका कोई पैसा नहीं लेंगे, बस 1 रुपये लिया जा रहा है, जो साउंड बॉक्स है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, ठीक है। मैं इसका यूज़ करने लग गया, इसमें नोटिफिकेशन वगैरह आती है। कोई बंदा मेरे को अगर पेटीएम से कोई पैसे वगैरह बेचता है तो यहाँ पे यह साउंड करता है जितने भी रुपये मेरे को प्राप्त हुए होंगे। अब यहाँ पे होता है क्या दोस्तों, कल मेरे पास जो है ना पेटीएम की तरफ से एक कॉल आता है जिसमें कि ये लोग बोलते हैं कि आपको जो है ना ये साउंड बॉक्स प्राप्त हो चुका है, हमें काफ़ी खुशी हो रही है, इस तरह के उन्होंने बोलता है। उसके बाद बोलता है इस साउंड बॉक्स के लिए आपसे जो है ना मंथली जो है ना 150 रुपये 125 रुपये के आसपास चार्ज किए जाएंगे। तो इस तरह का पेटीएम का कॉल आया था मेरे पास। फिर मैंने सोचा उस एजेंट ने जिसने कि मेरे को जो साउंड बॉक्स फ्री में दिया उसने तो मेरे को किसी प्राइसिंग के बारे में नहीं बताई यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं आपको इसी स्कैम के बारे में बताने वाला हूँ। कोई भी जो पेटीएम का सेलर होगा आपको फोन करके बोलेगा कि आप पेटीएम के जो है ना पुराने कस्टमर है, आपको जो साउंड बॉक्स है फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, या फिर आपको खुद पेटीएम के एप्लीकेशन के अंदर दिखाया जा रहा है कि 1 रुपये में जो आपको है ना साउंड बॉक्स स्पेशली आपके लिए फ्री में दिया जा रहा है, यानी 1 रुपये में दिया जा रहा है, आप इसे परचेस कर सकते हैं। आपको इसे परचेस नहीं करना है। यहाँ पे ये लोग पूरी बात नहीं बताते। बहुत से जो दोस्त होते हैं उनसे जो है ना मतलब कि मैंने और भी वीडियोस देखे तो उसमें जो है ना उनसे 50 रुपये महीने का मांगा जाता है, किन्हीं जो कस्टमर होता है उनसे 125 रुपये महीने का लिया जाता है। तो आपको ये जो पेटीएम के सेलर होते हैं ना पूरी जानकारी नहीं देते, हालांकि ऐसा गलत करते हैं। मेरे को भी इन्होंने पूरी जानकारी दी। जब मैं उसे लेने गया था उसने बोले फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, इसके लिए आपसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। और जब मैंने बाद में पता किया तो मंथली यहाँ पे जो है ना 125 रुपये जो मेरे अकाउंट से ऑटोमेटिक डिडक्ट कर लेंगे। बहुत से मैंने यूट्यूब पे ऐसी वीडियोस देखी जिसमें कि बहुत से दोस्त है ना परेशान है, उन्होंने फ्री में सोच के ये जो साउंड बॉक्स है रख तो लिया है और उसके बाद क्या हो रही है, मर्चेंट से कोई बंदा उनको पैसे भेजता है तो उनके अकाउंट से अपने आप ये जो पैसे है ना जो भी इसका चार्ज है यानी 125 रुपये ऑटोमेटिक डिडक्ट हो जा रहा है महीने का। तो इस तरह क्या है जो पेटीएम है ना स्कैम करने लग रही है। और गाइस यहाँ पे यार एक बात तो मैं आपको सीधा बता देना चाहता हूँ यार कि दुनिया में कोई भी चीज़ क्यों ना है फ्री में तो यार कुछ नहीं होता है, उसके पीछे कोई टर्म्स एंड कंडीशन होता है। लेकिन ये तो यार टर्म्स एंड कंडीशन कुछ बता भी नहीं है, बस ये बोले कि फ्री में दे रही है पेटीएम कंपनी, बस तुम इसे लेके रख लो। तो इस तरह का दोस्तों स्कैम चलना। बात करें यार इसे मतलब डीएक्टिवेट करें या डी रजिस्टर कैसे करा जाए, ठीक है। सिंपली आपके अकाउंट से जो 125 रुपये महीने का कट रहे हैं उस चीज़ को कैंसिल कैसे जाए। तो मैंने काफ़ी सर्च वगैरह रिसर्च वगैरह की इसके बारे में। ऑनलाइन ऐसा कोई भी तरीका नहीं, एक ही तरीका, आप उनके कस्टमर केयर से बात कीजिए, जो कि मैंने कस्टमर केयर से बात किया। आपको यहाँ पीछे जो है ना यहाँ पे नंबर देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे। मैं जो नंबर है दोस्तों अपने डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा, यहाँ पे थोड़ा मिरर हो रखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये वाला नंबर दूंगा। इनके पहले तो यार इनके कस्टमर केयर का कॉल ही नहीं लगता। बहुत कोशिश करने के बाद जो है ना 5-6 बार मैंने ट्राई किया तब जाके इनके कस्टमर केयर का कॉल लगा, और बहुत आपको वेटिंग करना पड़ता है तभी जाके जो है ना आपके कॉल उठाएंगे। जब इनका कॉल उठाया तो मैंने इन्हें काफ़ी समझाया था, मतलब आपके सेलर जो है ना जबरदस्ती मेरे को इसे दे के चले गए। इन्होंने खुद अपने मुंह से बोला था कि यहाँ पे 1 भी रुपये नहीं लगेंगे, बाद में मेरे को पता चला यहाँ पे मंथली चार्जेस लगते हैं। फिर इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे जो है ना मैंने उसको कंप्लेंट की तो उसने वो जो बंदा होता है ना जो कॉलर होता है जिससे आप बात करेंगे वो आपके एक अलग से एक कैंसिल का फॉर्म भरता है। वहाँ पे आपको अपने नाम
नाम, फ़ोन नंबर और अपना एड्रेस वगैरह सब कुछ देना पड़ता है। फिर तो बाद दोस्तों इनका जो एजेंट है वो आपके घर पे आता है या आपके लोकल आसपास आएगा, वहाँ पे आपको इसे जो है ना वापसी देना पड़ता है और तब जाके जो है ना इसे आप कैंसिल करवा सकते हैं। तो मैंने दोस्तों कस्टमर केयर को कंप्लेंट कर दिया, उनको जो एजेंट है अभी थोड़ी देर में आ जाएगा, उसको जो है ना मैं ये जो साउंड बॉक्स है वापसी दे दूंगा। और यहाँ पे मैं उस जो एजेंट है वो बंदा आएगा उससे मैं बात करूंगा कि यार उस बंदे ने जो है ना इसे मतलब कि ऐसे क्यों करते हैं कि मतलब किसी को भी फ्री में बोल के देते हैं, बाद में मंथली चार्जेस उनके अकाउंट से काटते हैं। तो इस तरह का दोस्तों पेटीएम जो है ना आपके साथ स्कैम करिए। मैं आपको सीधा यही बताना चाहता हूँ, अगर आपने भी ये परचेस किया ना तो आप सिंपली दोस्तों इनका जो है नंबर है ना जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, इनके साथ बात कीजिए। इसको जो है ना और मतलब उनके साथ बात करके फॉर्म भरवाना पड़ता है, वही कस्टमर केयर वाले फॉर्म भरते हैं। उसके बाद जो है ना इसे आप कैंसिल करवा सकते हैं, ये जो मशीन है उन्हें वापसी देनी पड़ती है। अब दूसरी बात है यार, अगर कोई बंदा आपको ऑफर देता है ना ये बोल के कि यार पेटीएम का साउंड बॉक्स ले लो, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, आप पुराने ग्राहक हो तो आपको लेना नहीं है, या वो पूरी जानकारी देंगे, ये नहीं बताएंगे इसके महीने के चार्जेस लगते हैं। तो मैंने वीडियो में आपको बता दिया इसके जो महीने का है ना या तो 50 रुपये लिया जाएगा या 125 रुपये महीने का चार्ज दिया जाएगा। अगर आप देने के लिए तैयार हैं तब आप दोस्तों इस साउंड बॉक्स को ले सकते हैं। हालांकि काफ़ी अच्छी चीज़ है, उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है जो कि मतलब थोड़ा बड़ा शॉप है जिनका बहुत सारी पेमेंट आती है, तो ये जो है ना नोटिफिकेशन दे देता है उसका कि यहाँ पर तुरंत नोटिफिकेशन आता है। इसमें एक फिजिकल सिम भी लगती है, मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इस तरह के यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे एक फिजिकल सिम भी लगती है यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। तो इसका आप मतलब कि इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी जरूरत है। अगर आपकी छोटी मोटी शॉप है या फिर आप महीने का 125 रुपये अफोर्ड नहीं कर सकते, फिर आपको ये मशीन आपके काम की किसी की नहीं है, फिर आपको मतलब कि ये लेना ही नहीं है, सीधी सी बात। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते, सीधी बात ये है। तो गाइस मैं भी यहाँ पे इसको अफोर्ड नहीं कर सकते, मेरा कोई इतना बड़ा काम नहीं है कि मेरे को लगातार दिन में पेमेंट वगैरह आती रहती है, तो इसलिए मैं इसको जो है ना वापस कर रहा हूँ। आई होप गाइस यार वीडियो आपको काफी इंफॉर्मेटिव लगी। आपको कोई से भी सवाल है सुझाव कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको कमेंट सेक्शन में जरूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। मिलते हैं गाइस आपसे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।